हेलो दोस्तों, तो स्वागत है फिर से एक नया वीडियो पे। तो बहुत दिन बाद मैं आया हूँ फिर से वीडियो बनाने। तो जैसे कि आप लोग जानते हैं कि मैं एक स्टूडेंट हूँ, तो मेरा एग्ज़ाम चल रहा है, तो इसी वजह से बहुत दिन मैं वीडियो नहीं बना पाया, तो इसलिए मैं माफ़ी चाहता हूँ आप सब लोग से। तो आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो जैसे कि आप जानते ही हैं, आज किस टॉपिक के ऊपर बात करने वाले हैं। थंबनेल में तो आप देख ही चुके होंगे कि नॉइस नॉइस से कैसे कैसे बचे, मतलब हम लोग के साउंड से कान में जो चुभता है वो कैसा चुभना बंद होगा, मतलब क्या क्या बात ध्यान में रखना होगा। तो देखिए, सबसे पहले बात मैं आपको दिखाता हूँ। ये क्या है? हॉर्न। ये आप जानते ही होंगे कि क्या है। हॉर्न है। तो अगर आप इस हॉर्न को इस साइड और दूसरा तरह से, मतलब सेम ऐसा करके एक हॉर्न और ऐसा करके एक हॉर्न अगर आप लगाते हैं तो ये मेरा मानना है कि दोनों तरफ से जो साउंड रिएक्शन आएगा, वो साउंड रिएक्शन दो, मतलब जो मिल के कन्वर्ट हो गया, वो थोड़ा सा कान में चुभता है। मतलब ये साउंड, मतलब दो साउंड मतलब ये वाला साउंड यहाँ से आएगा, यहाँ से साउंड दो टकराएगा, वो टकराने को जो साउंड निकलता है ना, वो निकलने के बाद वो कान में चुभता है। ये मैं कई जगह पे मैं देख चुका हूँ प्रोग्राम में कि ऐसा दो साइड में दो लगाया, मतलब ऐसा ऐसा नहीं, ऐसा ऐसा होने से तो कोई बात नहीं। उसके बाद इस साइड और पीछे पे साइड अगर लगा देते हो तो कोई बात नहीं। अगर सेम सेम डायरेक्शन में अगर आप लगाते हैं, ऐसे करके देखिए, ये एक हॉर्न एक हॉर्न, अगर ऐसा करके आप लगाते तो दो साउंड तक टकरा के वो जो साउंड निकालते वो कान में चुभता है। ये मैं एक्सपीरियंस कर चुका हूँ, मतलब हम लोग का जगह में ही ऐसा लगा चुका था बहुत सारा प्रोग्राम में। तो वही बात है। और तो बात है, आपको मैं बताता हूँ। जैसे कि देखिए, ये मेरा मानना है, सबका डिफरेंट डिफरेंट बात हो सकता है, मतलब कैसे वो साउंड रिएक्शन, मतलब साउंड चुभता है कान में और उसे कैसे ठीक किया जाए। और जो मैं आपको हॉर्न दिखाया था उसको आप ऐसा करके मत लगाए, आप उसको सेम डायरेक्शन, ऐसा करके सेम डायरेक्शन, या फिर उल्टा ऐसा करके एक आगे एक पीछे, अगर आप ऐसा करके लगा सकते हैं तो साउंड रिएक्शन आपको ज़्यादा देखने को नहीं मिलेगा। अगर आप ये फर्स्ट स्टेप कर चुके हैं, दो स्टेप, सेकंड स्टेप आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, एम्पलीफायर मैं आपको दिखाता हूँ, सामने दिखाता हूँ आपको, सामने लेके आपको दिखाता एक्सपीरियंस। तो आपको सामने लेकर आके दिखाया हो, ये देखिए, ये जो आपको इंडिकेटर लेवल आपको देखने को मिल रहा है, कोई कोई ऐसा भाई करते हैं पूरा एकदम, जो यहाँ पे +3 dB लिखा हुआ है, dB वहाँ तक लेके जाता है, मतलब मास्टर को पूरा खोल देता है, या फिर यहाँ से गेन को पूरा खोल देता है यहाँ से। तो उसी हिसाब से वहाँ से भी आपको साउंड फटने का या फिर कान कान में चुभने का चांस बहुत ज़्यादा रहता है। तो अब मैं आपको एक सजेशन देने वाला हूँ, आप यहाँ तक -3 तक लेके आप जाइए, 0 तक हल्का टच करके आप उसको लाइए, तब आपको देखिएगा साउंड क्वालिटी कितना अच्छा होगा। अगर पूरा मास्टर खोल देते हैं, पूरा माइक का गेन वगैरह वगैरह खोल देते हैं, पूरा एकदम आउटपुट लेवल एकदम एंड तक लेके जाता है, मतलब डेंजर जोन तक, तो आपको तो साउंड क्वालिटी फटने में और कान में चुभने का चांस बहुत ज़्यादा रहता है। मतलब हॉर्न के मामले में, बॉक्स के मामले में थोड़ा बहुत कम कम हो जाता है, स्पीकर के मामले में, लेकिन हॉर्न के मामले में ये आपको ज़्यादा, मतलब नॉइस कान में चुभता है ज़्यादा। तो यही दो था जो मेरा ओपिनियन था, वो मैं आपके साथ शेयर किया। तो दोस्तों, मैं आशा करता हूँ कि आप समझ गए होंगे मैं क्या कहना चाहता हूँ, मतलब मैं अच्छे से आपको समझा पाया। तो अगर मैं नहीं पाया आपको अच्छे से समझाने, तो प्लीज़ कमेंट कीजिएगा। तो अगर इस वीडियो में कोई गलती हुई तो उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ। तो मिलते एक नया वीडियो पे, बहुत जल्द आने वाला है नया वीडियो। और किस टॉपिक के ऊपर न्यू बेटा वीडियो बनाऊँ, उसके लिए ज़रूर से मुझे सजेशन दीजिए। मेरे पास टॉपिक बहुत कम हो रहा है, मतलब किस चीज़ के ऊपर मैं जहाँ वीडियो बनाऊँ, प्लीज़ कमेंट कीजिए। तो आज के लिए इतना ही था। अगर इस वीडियो को अगर आप अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा। हाँ, तो जय हिंद, वंदे मातरम। मिलते हैं एक नया वीडियो पे।